दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। तो दोस्तों ये बैट मिस्टर राठौड़ श्रीनिवास जी का है और बॉटम रिपेयर किया गया था और हैंडल भी इसका रिपेयर होना बाकी है। काफ़ी टाइट हो चुका है क्लैंप। दोस्तों किसी को बैट रिपेयर की रिक्वायरमेंट है, कस्टम बैट की मोबाइल नंबर मिलेगा, सीधा वहाँ से मुझे कॉल या व्हाट्सअप कर सकते हो। दोस्तों वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर कीजिए। थैंक यू फॉर वॉचिंग माई वीडियो। जय हिंद, जय भारत दोस्तों।